एनिमल्स एंड देर होम्स डॉग, कुत्ता कुत्ता एक पालतु जानवर है इसका निवास इस्थान कुत्ता घर जिसे इंग्लिश में कैनल कहते हैं केट, बिल्ली पालतु बिल्लियों को पिंजरे जिने इंग्लिश में कैट, लेयर, डेन, केट हाउस, केटरी कहा जाता है अवारा बिल्लिया कहीं पर भी रह लेती है होर्स, घोडा घोडा एक पालतु जानवर है जिसका आवास अस्तबल जिसे इंग्लिश में स्टेबल कहा जाता है यह अस्तबल इंसानों के द्वारा बनाया जाता है घोडे का अस्तबल बनाने में कोई योगदा नहीं होता है डॉंकी, गधा गधा एक पालतु जानवर है जिसका आवास अस्तबल जिसे इंगलिश में stable, shed, burn कहा जाता है पीग, सुवर सुवर के आवास का नाम दड़बा जिसे इंगलिश में कोटे, pen, stag कहा जाता है यह अभी इंसानों के द्वारा बनाया जाता है काउ, गाए गोशाला जिसे इंगलिश में काउ, shed कहा जाता है यह गाए का आवास होता है या इंसानों के द्वारा बनाया जाता है एंड चीटी चीटी के आवास का नाम वल्मिक जिसे इंगलिश में एंथील या हील कहा जाता है बर्ड्स पक्षी दुनिया भर के पक्षी घोसला जिसे इंगलिश में नेस्ट कहा जाता है उसमें रहते हैं रैट, चूहा, चूहा बिल, होल बना कर रहता है या घरों में या असपस अपना बिल बनाता है हैन, मुर्गी, मुर्गी के आवास का नाम दडबा, पैन है या भी इंसानों के द्वारा बनाया जाता है डग, बत्तक, बत्तक का घर, पोखर, जो इंग्लिश में नैस्ट या पोंड होता है क्रोकोडाइल, मगरमच, इस जानवर का निवास पानी, या फिर इंग्लिश में नैस्ट या वाटर है, या जानवर समूद्रों नदियों में मिलता है बियर, भालू, भालूों का दो जगह पर निवास होता है, कुछ भालू जंगलों, जिने इंग्लिश में डैन, केव, फोरेस्ट कहते हैं और कुछ द्रूवी भालू, बरफिले, पहाड जिने पोलर एरिया कहते है लॉयन, शेर, शेर, गुफा, जिसे इंग्लिश में डैन कहते हैं, में रहता है इसका आवाज गुफा जंगलों में ही होता है, शेर की तरही चीता टाइगर भी गुफा में रहते है स्पाइडर मकडी मकडी जाला जिसे इंगलिश में वेब कहते हैं उसमें बना कर रहती है हनी बी जिसे मधुमक्की कहा जाता है मधुमक्की का घर छत्ता या इंगलिश में हाईवस होता है यही इसका निवास है बेट, चमगादर, चमगादर का निवास इस्थान गुफा, जिसे इंगलिश में रूस्ट केव कहा जाता है लामा, लामा का निवास इस्थान जोपडी, इंगलिश में हट है शीप, भेड, भेड के निवास का नाम दड़बा, इंगलिश में पैन है या एक तरका बाड़ा होता है केमल, उट, उट रेगिस्तान, इंगलिश में डेजर्ट में रहते हैं पीजन, कबूतर, कबूतर मचान जिसको इंगलिश में कोटे या लोफ्ट कहा जाता है में रहते हैं टाइगर, बाग, बाग गुफा, इंगलिश में डेन में रहता है, इसका आवाज गुफा जंगलों में होता है लेपड तेंडुआ, तेंडुआ सफारी, इंगलीश में भी सफारी या सवाना में रहते हैं मंकी बंदर, बंदर पैडो या इंगलीश में ट्रीस पर निवास करते हैं फिश मचली मचली का निवास इस्थन पानी वाटर है मचलिया वाटर एक्वारियम वाइवरी पॉंड नदियो तलाबों समुद्र में रहती है फ्रॉग मेंडग मेंडग इंगलिश में फ्रॉगरी रेनेरियम में रहते हैं जिराफ, जिराफ, जिराफ सफारी में रहते हैं एलिफेंट हाथी, हाथी जानवर का आवास जंगल, इंगलिश में फॉरेस्ट है पालतुब बनाए हाथी महावत के पास बाड़े में रहते हैं रैबिट, खरगोश, खरगोश का निवास इस्थान मान बरो होती है यह एक छोटी मान दे जो खरगोश खोद कर बनाता है हिपोपोटेमस, जिसे दर्याई घोडा कहा जाता है यह नदी के किनारे, जिसे इंगलिश में रिवर बैंक्स कहते हैं में रहता है गोरिल्ला, गोरिल्ला घोसला, नेस्ट में रहता है चिंपांजी, चिंपांजी पेडो, जिसे इंगलिश में ट्रीस कहा जाता है पर निवास करते हैं कोला, कोला, कोला भी पेडो ट्रीस पर निवास करते हैं दियर, हीरण, खास के मेदान, जिसे इंगलिष में ग्रास लेंड कहते है, मिर रेते हैं बफेलो, भेस, भेस भी इंसान के बनाए बाड़े जिसे इंगलिष में कैटल शेट कहते हैं, या गोशाला में रेती है स्क्वेरल, गिलहेरी, ये जनवर पेडोप में बने होल, जिसे ट्री हॉलोस कहते हैं, मिरेती है, ये कोटर कहलाते हैं, उल्लू भी कोटर में निवास करता है कॉक्रोज, तिलचट्टा, कॉक्रोज घरो, होम में निवास करते हैं शार्क, शार्क, शार्क समूत्र, सी में रहती है ग्रास होपर, टिड़ी, टिड़ी घास के मेदान, ग्रास लेंड में रहते है गोड, बकरी, बकरी लॉकर, पैन, जिससे इंगलिश में भी लॉकर पैन कहा जाता में रहती है पंडा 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 बास के पेर जिसे इंगलिश में बंबू ट्री कहते हैं परेते हैं ओस्ट्रिज शुतरमुर्ग शुतरमुर्ग वेल्स में रहते हैं टर्टल कच्छुवा कच्छुवा समुद्र सी में रहता है याक याक परवत पहाड खलियान जिसे इंगलिश में हील माउंटेन बार्न कहा जाता है पर पाये जाते हैं वोल्फ भेडिया भेडिया मान जिसे इंगलिश में लेयर डैन कहते हैं में रहता है पॉर्क्यूपाइन, साही, साही बिल, इंग्लिश में बरो, हॉलो ट्रंक में रहते हैं जेबरा, जेबरा सफारी या फिर वेल्स में रहते हैं सी लोयन, सी लोयन, सिल, सिल घोसला, जिसे इंग्लिश में नेस्ट कहते हैं में रहते हैं कैंगरू, कैंगरू, कंगारू, खोकले पेर जिसे इंगलिश में हॉलो ट्रीस कहते हैं में रहते हैं थैंक्यू फॉर वाचिंग अगर आपको थोड़ा भी वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए और फैमेली और फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए